ये बंदा अपना आईफोन लेता है और एक ड्रिल की सहायता से उसकी घिसाई कर लेता है, जिसके बाद उसे एक बॉक्स में रखकर उसके ऊपर सिलिकॉन का घोल डाल लेता है और उसके अंदर भी प्लास्टिक का घोल डालकर कुछ इस प्रकार का नकली आईफोन बना लेता है, जिसके बाद उसके ऊपर कुछ कपड़े के टुकड़े चिपकाकर उन्हें काटने लगता है। ये लगभग पूरा ही हो गया है, पर आगे देखने से पहले एक सच बताता हूँ। एक बाप ही होता है जो आपके सपनों के लिए खुद इस दुनिया से लड़ जाता है। तो आज उस प्यारे पापा के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आज भी कोई पत्थर दिल वाला इस वीडियो को देख रहा है, वो कृपया इस वीडियो से दूर रहे और साथ ही अपने पापा के लिए ये वाला इमोजी कमेंट में सेंड कर देना। लास्ट में इस बंदे ने आईफोन के लिए एक लाजवाब कवर को बना दिया, कतई बवाल।